بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومن الناس من يعجبك قوله في الحياة الدنيا ويشهد الله على ما في قلبه ويشهد الله على ما في قلبه وهو ألد الخصام. وإذا تولى سعى في الأرض ليفسد فيها ويهلك الحرث والنسل والله لا يحب الفساد. وإذا قيل له اتق الله أخذته العزة بالإثم فحسبه جهنم ولبئس المهاد. پچھلی آیات کے اندر دعا مانگنے والوں کی دو قسم بیان ہوئی تھی. ایک تو جو صرف دنیا کی بھلائی کو مانگتے ہیں اور آخرت کی بھلائی کے لیے دعا نہیں مانگتے، اور دوسری قسم وہ تھی کہ جو دونوں جہاں کی، دنیا اور آخرت دونوں کی خوبی اور بھلائی کی دعا مانگتے ہیں. اب ان آیات کے اندر دو واقعات کی طرف اشارہ کر کے مثال سے سمجھانے جا رہے ہیں کہ دعا مانگنے والوں کے زندگی کے اندر کیا اثرات مرتب ہوتے ہیں. جنہوں نے صرف دنیا کو مانگا کہ کیا حالات ہوئے دنیا کے اندر، اور جنہوں نے دنیا اور آخرت دونوں کی خوبی کو مانگا کہ کیا حالات رہے. تو اخنس بن اشرق ایک منافق اور ایک مالدار اور فصیح اور بلاغت اور اپنے اعتبار سے عزت والا آدمی تھا. یہ حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوتا اور قسمیں کھا کر اسلام کا دعویٰ کرتا. حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم اس کی چکنی اور چپڑی باتوں سے متاثر ہو کر قریب بٹھاتے تھے. پھر جب یہ آپ کی خدمت سے چلا جاتا تھا تو شرارت اور فساد برپا کرتا، لوگوں کو پریشان کرتا، لوگوں کی کھیتیوں کو نقصان پہنچانا، لوگوں کے مالوں کو نقصان پہنچانا، طرح طرح کی خرافات یہ کرتا تھا. تو انہوں نے دنیا کو مانگا، دنیا کی بھلائی کو مانگا، آخرت کا یہ منکر تھا. تو اس لیے یہ حالات پہ کہ دنیا کے اندر بھی یہ بے عزت ہوا، ذلیل ہوا، اور آخرت کے لیے اس کا فیصلہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم کا ہوا. اور بعض آدمی وہ ہے کہ پسند آتی ہے تجھ کو اس کی بات دنیا کی زندگانی کے کاموں میں، اور گواہ کرتا ہے اللہ کو اپنے دل کی بات پر، اور وہ سخت جھگڑالو ہے، اور جب پھرے تیرے پاس سے تو دوڑتا ہے پھرے ملک میں تاکہ اس میں خرابی ڈالے اور تباہ کرے کھیتیاں اور جانے، اور اللہ ناپسند کرتا ہے فساد کرنے والے کو. اور جب اس سے کہا جائے کہ اللہ سے ڈر تو آمادہ کرے اس کو غرور گناہ پر، سو کافی ہے اس کو دوزخ اور بے شک برا ٹھکانہ ہے. اور دوسرا مومن آدمی کہ جو دنیا اور آخرت دونوں کی خوبی کو مانگتا ہے. تو حضرت صہیب رومی رضی اللہ عنہ کہ یہ آیت ان کے بارے میں نازل ہوئی ہے کہ یہ اللہ کا نیک بندہ، دنیا اور آخرت کی دونوں کی بھلائی چاہنے والا، بلکہ
दीन को दुनिया पर तरजीह देने वाला था कि जब हजरत सुहेब रूमी रजी अल्लाह अन्हु से मदीना हिजरत करने के लिए रवाना हुए तो बीच रास्ते में कुफार ने इनको घेर लिया। जब देखा कि कुफार ने मुझे घेर लिया है, मेरा रास्ता रोक दिया है, तो ये अपनी सवारी से नीचे उतरे और इनके तरकश के अंदर जितने तीर थे वो सारे निकाल लिए और यूं कहा कि तुम मुझे जानते हो मैं कौन हूं, मैं सबसे ज्यादा तीर अंदाज हूं, तीर चलाने में मैं माहिर हूं और देखो मेरी बात को ध्यान से सुनो, जब तक मेरे तरकश के अंदर एक भी तीर बाकी रहेगा उस वक्त तक तुम्हारी हिम्मत मुझ तक पहुंचने की नहीं हो सकती है और जब तीर खत्म हो जाएंगे तो तलवार से हमला करूंगा और अगर तुम्हें सौदा का नफा चाहिए, अगर तुम्हें कोई नफा चाहिए तो ऐसा करो मक्के के अंदर मेरा माल रखा है वो माल मेरा ले लो सारा का सारा और मेरा रास्ता छोड़। तो इस पर वो राजी हो गए, रास्ता उन्होंने छोड़ दिया। हजरत सुहेब रज़ियल्लाहु अन्हु सलामती के साथ मदीना पहुंच गए और हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में पहुंच कर ये वाक्य सुनाया। आपने कहा, दो मरतबा फरमाया, तुम्हारा सौदा बड़ा नफा बख्श रहा, तुम्हारा सौदा बड़ा नफा बख्श रहा। तो हजरत सुहेब रूमी रज़ियल्लाहु अन्हु की शान में ये आयत नाज़िल हुई। وَمِنَ النَّاسِ مَن يَشْرِي نَفْسَهُ ابْتِغَاءَ مَرْضَاتِ اللَّهِ وَاللَّهُ رَءُوفٌ بِالْعِبَادِ। और लोगों में एक शख्स वो है कि बेचता है अपनी जान को अल्लाह की रजा जोई में और अल्लाह निहायत मेहरबान है अपने बंदों पर। तो ईमान वालों के लिए खूबी है, दुनिया और आखिरत की भलाई है, दुनिया और आखिरत की। तो इसके लिए कायदा कुल्लिया है कि उन मोमिनीन के लिए दुनिया और आखिरत की भलाई है कि जो सच्चे और पक्के मुसलमान हो, कि सिर्फ नाम के मुसलमान होने से खूबी नहीं मिलेगी और सिर्फ दुआ करने से खूबी नहीं मिलेगी के बल्कि वो सच्चे और पक्के मुसलमान हो, ईमान और इस्लाम के पूरे के पूरे वो यानी इस्लाम के अहकाम की पूरे तौर पर पैरवी करने वाले हो, क्योंकि इस्लाम सिर्फ मजहब का नाम नहीं है, इस्लाम तो पूरे हयात निजाम का नाम है, निजाम हयात का नाम है कि जितने भी जिंदगी के निजाम जितने भी शोबे हैं, चाहे वो एतकादात से हो, इबादात से हो, अखलाकियात मामलात मुआशरात सियासत और हुकूमत के जिंदगी के जितने शोबे हैं, हर शोबे की इस्लाम ने रहनुमाई फरमाई। तो इन सब उमूर के अंदर इस्लामी अहकाम पर अमल करना ये है इस्लाम के अंदर दाखिल होना कि ये लोग पूरे के पूरे इस्लाम में दाखिल हैं, कि सिर्फ ये नहीं कि जो हम इबादत गुजार हैं, हम जो है मस्जिद के अंदर पांच वक्त नमाज पढ़ रहे हैं कि इसका नाम दीन नहीं है, इसका नाम इस्लाम नहीं है, बल्कि पूरी जिंदगी के निजाम का नाम इस्लाम है। उसके अंदर मामलात भी है कि एक नमाजी है तो नमाजी के मामलात, एक नमाजी है नमाजी के अखलाक, एक नमाजी है तो नमाजी का मुआशरा, कि ये भी इस्लाम के अंदर ढला हुआ हो। ये नहीं कि जी नमाज तो पढ़ रहे, मामलात का ठिकाना है, मुआशरात का ठिकाना नहीं, अखलाकियात का ठिकाना नहीं, कि कहा इसको कामिल मुसलमान नहीं कह सकते। ये दीनदार कहलाने के लायक कि दीनदार वो कहलाएगा, मुसलमान कामिल वो कहलाएगा जिसके अंदर पूरा का पूरा इस्लाम हो, इस्लाम के सारे अहकाम पर अमल, बाज अहकाम पर अमल करे बाज को छोड़ दे, कि ये तो शैतान की पैरवी करना है।
ये तो क्या है, शैतान की पैरवी करना है। पक्का और सच्चा मुसलमान वो है, इताअत गुजार फरमा बरदार गुजार मुसलमान वो है कि जिसकी जिंदगी के जितने मोड़ हैं, जितने शोबे हैं, वो सारे के सारे इस्लामी अहकाम से, और अगर जहां भी कमी है तो वो दीनदार के राने से, उसको कामिल मुसलमान नहीं कह सकते। يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين। اے ایمان والو داخل ہو جاؤ اسلام پہ پورے طور پر اور مت چلو شیطان کے قدموں پر, بے شک وہ تمہارا سری کھلا ہوا دشمن ہے। अब इस्लामी अहकामात, इस्लामी दलाइल लोगों के सामने वाजे हो चुके हैं, तो अब उसके बावजूद जो है मुसलमान गड़बड़ करे, गफलत करे, तो उसको तंबीह की गई है कि अगर इसके बावजूद भी वो गफलत करे तो फिर सुनो कि अल्लाह कभी भी उसको सजा दे सकता है। वो इस पर ना रहे कि भाई ठीक है जे मैं जिंदगी जिस तरह चाहूं गुजारूं, इस पर नहीं कि जब उसके सामने सारी बातें वाजे हो चुकी है फिर अगर वो गड़बड़ करेगा तो उसकी पकड़ भी की जा सकती है। इस आयत के अंदर तो एक बेखबरी की बुनियाद पर जो दीन से दूर रहे उसकी मिसाल, उसको जो है तंबीह की गई। अगली आयत के अंदर जानबूझकर हट धर्मी की बुनियाद पर दीन पर जिंदगी नहीं गुजारता, जानबूझकर अंधा बना हुआ है, उसके लिए सख्त तंबीह की गई है। क्या वो इसका मुंतजिर है कि अल्लाह खुद आ जाए और अल्लाह जो है आकर उसको जो है सजा दे दे, और ये भी हो जाएगा एक दिन होगा कयामत के दिन, अल्लाह पाक जो है इसकी जो है पूरी की पूरी सजा दे दे। तो आदमी चाहता क्या, किस चीज का मुंतजिर, अल्लाह के अजाब का, तो ये भी हो जाए। लेकिन आदमी की भलाई तो इसमें है कि जब बात उसको समझा दी गई, बात उसको बता दी गई कि वो समझ जाए और वो अल्लाह की इताअत और फरमा बरदारी पर आ जाए। فإن زللتم من بعد ما جاءتكم البينات فاعلموا أن الله عزيز حكيم। फिर अगर तुम फिसलने लगो बाद इसके के पहुंच चुके तुमको साफ हुक्म, तो जान रखो बेशक अल्लाह जबरदस्त है, हिकमत वाला है। هل ينظرون إلا أن يأتيهم الله في ظلل من الغمام والملائكة وقضي الأمر وإلى الله ترجع الأمور। क्या वो इसी की राह देखते हैं कि आवे उन पर, क्या वो मुंतजिर है, इंतजार में है क्या वे उन पर अल्लाह अबर के साहिबानों में और फरिश्ते, और तय हो जाए किस्सा उन पर और अल्लाह ही की तरफ लौटेंगे सब काम। तो कल कयामत के दिन ऐसा होगा कि अल्लाह अबर के साहिबानों में अर्श से नीचे उतरेंगे। तो ये इसकी क्या कैफियत है, तो ये मुतशाबिहात के अंदर है, यानी कुछ पुराने पाक की आयात और अहकाम और कुदरत का निजाम मुतशाबिहात में है कि जिन पर सिर्फ ईमान लाना जरूरी है और उनके पीछे पड़ना और उनकी कैफियत को मालूम करना, ये इजाजत इसकी नहीं है, क्योंकि पता नहीं अल्लाह पाक जो किस तरीके से उतरेंगे, किस तरीके से जो है अल्लाह पाक अपने जलवा फरोज हैं। तो ये सारी मुतशाबियात में चीजें हैं, तो ईमान वालों को इनके पीछे कभी भी नहीं पड़ना चाहिए। कभी भी अल्लाह की जात के बारे में या सिफात के बारे में इस तरह की मुश्तबा बातें हैं तो सिर्फ उस पर ईमान लाना है, कभी उसमें गौर व फिक्र करने की कोशिश नहीं करनी चाहिए।